शॉर्ट है यार, एक बार ही नहीं होता, बहुत ज़्यादा लगता है वो करने नहीं होती सकती। वैसे भी ना बनाते अरे यार खा लेते घर के बाहर भी नहीं। 8-16 खा नहीं सकते, क्यों? संडे को अष्टमी है ना, और आप नवमी मैं दूंगा बैंकॉक सुबह की फ्लाइट में करेगा जा रहा है इसलिए।